أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا مولانا ومولى ثقلين جد الحسن والحسين بالقاسم مصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعلى أهل بيت الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال المعصوم عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم طهرني فيه من الدنس والإقذار حضرات الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماه مبارك رمضان کی 13ویں تاریخ کی دعا کے ساتھ آپ کی خدمت عالیہ میں حاضر ہیں معصوم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے جو آج ہمارے معاشرے میں نوجوانوں کے حوالے سے انتہائی اہم بات ہے اس لیے کہ یہ وہ مرض ہے کہ جو سب سے زیادہ نوجوان اور جوان کو ہی لاحق ہوتا ہے وہ مرض ہے گناہوں کا ارتکاب گناہوں میں ملوث ہونا یا گناہوں میں شامل ہونا ظاہر سی بات ہے کہ جو نوجوان اور جوان ہو اسی کا دل بھی گناہ کرنے کو زیادہ کہتا ہے اس لیے وہ زیادہ ملوث ہے فرماتے ہیں معصوم علیہ الصلوۃ والسلام اللہم طہرنی فیہ من الدنس والاقدار معبود ہمیں گندگیوں سے آلودگیوں سے پلیدگی سے نجاست اور کثافت سے دور فرما طاہر فرما پاکیزہ فرما دو طرح کی طہارت اور دو طرح کی نجاست کے سلسلے میں گفتگو کی جا سکتی ہے جس طرح سے طہارت بدنی اور طہارت روحی ہے اسی طریقے سے کثافت بدنی اور کثافت روحی بھی ہے بس لہذا دو طرح کی کثافت بھی ہوئی بدنی کثافت اور آلودگی اور روحی کثافت و آلودگی لیکن یہ بات سب جانتے ہیں کہ بدنی کثافت اور نجاست اسے پانی سے دھو کر کے صاف بھی کیا جا سکتا ہے اور پاک بھی کیا جا سکتا ہے لیکن جو روح کی آلودگی اور نجاست اور کثافت ہے اسے کیا ہے پانی کے ذریعے سے نہ دھلا جا سکتا ہے نہ پاک و صاف کیا جا سکتا ہے خوب اس کا مطلب ہے کہ طہارت بدنی زیادہ آسان ہے طہارت روحی کے مقابلے میں پر جب طہارت بدنی جو ہے وہ کیا ہے آسان ہوئی ہے پانی کے ذریعے سے یا پانی جیسی کسی دوسری شے کے ذریعے سے تو کیا اللہ نے روح کی طہارت کا انتظام نہیں کیا ہوگا بندے کی کیا بندے کی روح کی طہارت کا انتظام شریعت نے نہیں کیا ہوگا بے شک کیا ہے طہارت روحی کا کیا انتظام ہے شریعت میں کہ اگر جو ہے وہ طہارت بدنی کے لیے پانی کی ضرورت ہے تو طہارت روحی کے لیے اطاعت و عبادت و توبہ و گریہ و زاری کافی ہے اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی روح پاک ہو جائے طیب و طاہر ہو جائے تو اسے کیا ہے عبادتیں انجام دینا ہے ریاضتیں اللہ کے بارگاہ میں توبہ و استغفار گریہ و زاری گناہوں پر ندامت و شرمندگی تقوی نماز احکام الہیہ کی پابندی ٹھیک ہے خاص طور سے نماز پنج جگانا یہ کیا ہے طہارت روحی کا ایک ذریعہ ہے پانچ وقت کی نماز ادا کرنا یہ طہارت روحی کا ایک ذریعہ ہے روحانی طہارت کا ایک بہترین ذریعہ ہے اس کے علاوہ ماہ مبارکہ رمضان ہے لہذا ماہ مبارکہ رمضان میں روح کی طہارت اور جو ہے وہ جذب نور کا ہی مہینہ یہ ہے یہ طہارت روحی کا ہی مہینہ ہے یہ عبادات اور مناجات کے ذریعے سے دل کو صاف و شفاف بنانا
लोगों के हुकूक को अदा करना, अपने माल के जरिए से अल्लाह की राह में इन्फाक करना, अपने वाजिबात की कजा करना, जो वाजिबात छूट गए हैं उनको दोबारा जो है वो क्या है, कजा करके अल्लाह के बारगाह में अदा करना, ये सब क्या है, तहारत बातनी और तहारत रूही का बेहतरीन जरिया है। हो सकता है गुनाह हो जाए, बंदे से गुनाह हो जाता है, शैतान बहका देता है, जवानी है, नौजवानी है, आदमी इन सब चीजों का ख्याल कम कर पाता है, मुमकिन है गुनाह हो जाए, लेकिन गुनाह के बाद तौबे का दरवाजा बहरहाल है, उसमें ताखिर ना करें। कहते मौला अमीर अल-मोमिनीन हज़रत अली बिन अबी तालिब सलामुल्लाह अलैह की खिदमत में एक औरत आई, उसने कहा मौला मैंने गुनाह किया है, मैं आलूदा हूँ कसाफतों से, मुझे आप पाक कर दीजिए, हज जारी कर दीजिए मेरे ऊपर। क्या गुनाह किया है? कहा मौला जो है वो मैंने जना किया है, शादीशुदा थी, जना मुहसना किया है और मेरे बदन में बच्चा भी परवरिश पा रहा है उस जना के नतीजे में। देखिए शैतान बहकाता है और शैतान जो अपना काम करता भी है। अब लाइव जाना था लेकिन जो है वो आज फिर नहीं हो पाया, खैर रिकॉर्डेड आपसे गुफ्तगू हो ही जाएगी। कहा मौला कसीफ हूँ, आलूदा हूँ गुनाहों से, पाकिजगी चाहिए, आप हद जारी कर दीजिए, सजा दे दीजिए मुझे, आप हाकिम आदिल हैं, इमाम आदिल हैं, आप हद जारी कर दीजिए, मेरा गुनाह क्या है खत्म हो जाए, मुझे उसकी सजा मिल जाए, मैं पाक हो जाऊं। मौला ने फरमाया कि तुम्हारे बदन में तुम्हारे पेट में जो बच्चा है ये बेखता है, वापस जाओ, क्योंकि शरीयत भी कहती है कि एक बार नहीं मुतअद्दिद बार एतराफ़ करे आदमी गुनाह का तब जो है क्या है हद जारी होगी। मौला ने कहा कि नहीं ऐसे नहीं, जाओ और इस बच्चे कोई खता नहीं जो तुम्हारे पेट में, जब ये बच्चा पैदा हो जाए तब आना। गई चंद महीने के बाद जो है वो बच्चे को लेके आई, कहा मौला बच्चा पैदा हो गया है, अब आप मेरे ऊपर हद जारी कर दीजिए, करके मुझे आप पाक बना दीजिए, आंखों से आंसू जारी है, नादिम है, शर्मिंदा है। मौला ने फरमाया कि अभी इस बच्चे को दूध पिलाना है, अगर तुम्हारे पर हद जारी की गई, संसार कर दिया गया तो इस बच्चे को दूध कैसे पिलाया जाएगा, लिहाजा जाओ इसे दूध पिलाओ। अभी रोती हुई फिर वापस आ गया मौला की बारगाह से। फिर जो है वो 2 साल के बाद जब फिर वापस आई मौला की बारगाह में, कहा मौला ये बच्चा अब 2 साल का हो गया, दूध भी इसने छोड़ दिया है, आप हद जारी कर दीजिए। मौला ने फरमाया अभी इस बच्चे को तुम्हारी ज़रूरत है। देखिए रहीम व करीम है मौला, और इससे बार बार इकरार भी लेना चाह रहे हैं ताकि जो है वो इतना इकरार कर ले कि हद जारी करने का जो है वो क्या है हुक्म भी सादिक आ जाए। कल जो अभी इसकी तरबियत की ज़रूरत है, तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी बच्चे को, तुम्हारे पर हद जारी कर दी जाएगी तो इस बच्चे की तरबियत कौन करेगा, दे जाओ वापस। चुनांचे रास्ते में जो है वो एक शख्स मिल गया, उसने इस बच्चे की किफालत का जिम्मा ले लिया, अपने सर ले लिया, मैं जो है वो इस बच्चे को पालूंगा। आई मौला की खिदमत में गिरियाजारी के साथ, कहा मौला मैंने अपने बच्चे को शख्स के हवाले कर दिया, उसकी किफालत का इंतजाम वो करेगा। फिर मौला ने हद जारी किया। दो बातें इस वाक्य से निकल के आती हैं, पहली बात तो ये है कि आदमी गुनाह कर ले तो इकरार है, गुनाह भी जो है वो क्या है बड़ी चीज़ है कि आदमी इकरार करे और चाहता है कि वो गुनाहों से तैयब ताहिर हो तो सजा भी क्या है पाने के लिए आमादा रहे। बगैर सजा के बगैर हद जारी हुए आदमी क्या है अपने रूह को पाक व पाकीज़ा नहीं बना सकता है, अपनी रूह को तैयब ताहिर बनाने के लिए गुनाहों के बाद हद का जारी होना जरूरी है। अल्लाह हम सबको क्या है
गुनाहों से बचने की तौफीक करामत फरमाए, और अगर गुनाह का इरतकाब कर लिया तो माबूद क्या है, हमें अपनी बारगाह से सजा के जरिए से हमारी रूह को तैयब ताहिर बना दे। अगला जुमला, वसब्बिरनी फीह अला कायनातिल अक्दार, महबूद हमें इसमें क्या है, खैर व बरकत और अपने कजा व कदर पर क्या है, कजा व कदर पर क्या है, सब्र अनायत फरमा। ये बड़ा मामला है कि आदमी क्या है, कजा व कदर इलाही पर साबिर भी हो। ये औलिया अल्लाह का काम है, ये मुकर्रबीन खुदाबंदी का काम है कि जो मुकर्रब है उसकी बारगाह में वो ये काम करते हैं कि उसकी कजा व कदर पर क्या है हमेशा राजी रहते हैं, सब्र करते हैं। सब्र तीन तरीके का होता है, इताअत पे सब्र, अल्लाह और रसूल और इमाम की इताअत पे सब्र, मासियत पे सब्र यानी गुनाहों पे सब्र करना, और मुसीबत पे सब्र करना। वक्त नहीं है, पहले इन तीनों की तशरीह भी की जानी चाहिए थी। अगला जुमला इरशाद फरमाते हैं मौला, वफ़िक़नी फ़ीही लित्तुका व सोहबतिल अबरार। ये हमारे नौजवानों के लिए बहुत खास बात है, ये हमारे व्यूअर्स और जो हमारे मुखातबीन हैं उनके लिए बहुत खास बात है। वफ़िक़नी फ़ीही लित्तुका व सोहबतिल अबरार, महबूद हमें तकवा और नेकूकार दोस्त फराहम फरमा। तकवा क्या है, ये एक ऐसी सिफत है कि जो अल्लाह को बेहद पसंद है, यानी अल्लाह से खौफ खाना एक ऐसा आमल है कि जिसे अल्लाह बे इंतहा पसंद करता है। ठीक है, तकवे परवरदिगार अल्लाह की निगाह में सबसे महबूब आमल है। ठीक है, तकवा क्या है, इंसान को क्या है दीन के मामलात में पूरी एहतियात के साथ जिंदगी बसर करने के बाद हासिल होता है। मौला अमीर उल्मोमिनीन का खुतबा है नजूब बलागा में, खुतबा हम्माम के नाम से, ठीक है, हम्माम दो चश्मी है के साथ। मौला जो है इस खुतबे में मुत्तकीन के औसाफ यानी वो लोग जो अल्लाह की बारगाह में खौफजदा रहते हैं, मुत्तकी हैं, उनकी सिफतें बयान फरमा रहे थे। रावी कहता है कि मौला अमीर उल्मोमिनीन खुतबा इरशाद फरमा ही रहे थे, मुत्तकीन के सिफात बयान ही कर रहे थे कि इसी दौरान जो है वो क्या है, एक शख्स जो है वो सुनते सुनते खुतबे को फौरन उसने एक चीख मारी और इतना खौफजदा हुआ कि चीख मारने के बाद अल्लाह की बारगाह में उसने अपनी जान को क्या है तस्लीम कर दिया, फौत कर गया, इस दुनिया से चला गया। इस खुतबे के कलमात और जुमलात जो है वो इतने सख्त हैं, इतने मुअस्सर कि अगर वाकई जिंदा दिल इंसान सुनना चाहे पढ़ना चाहे तो शायद पूरी तरीके से पढ़ ना सके, उसे सोच ना सके। जिसकी बेहतरीन मिसाल यही कि जो है वो शख्स खुतबा सुनते सुनते ही जो है वो चीख मार करके इस दुनिया से रुखसत हो जाता है, बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तकवे की अहमियत के सिलसिले में और इस मौजू के सिलसिले में बहुत सारी बातें कुरान करीम में रवायात में बहुत ही बातें जो है वो बयान की गई हैं, ज़ाहिरन यहां पर मौका भी नहीं है उन बातों के बयान करने का। तकवे की अहमियत क्या है, तो हमारे यहां माशरे में होता है कि अच्छा खानदान, अच्छे रिश्तेदार, अच्छा पैसा, अच्छा स्टेटस है ना, अच्छा बिजनेस, अच्छी सर्विस आदमी को क्या है मुकर्रम बनाती है, बाबरू बनाती है, मुहतरम बनाती है। लेकिन अल्लाह की निगाह में क्या है, इरशाद होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, बेशक अल्लाह के नज़दीक तुम में सबसे ज़्यादा मुकर्रम मुहतरम और बाइज्जत व बाशरफ वो है कि जो सबसे ज़्यादा बातकवा होगा, सबसे ज़्यादा क्या है मुत्तकी होगा, वो अल्लाह की बारगाह में सबसे ज़्यादा क्या है मुहतरम है, सबसे ज़्यादा जो क्या है अल्लाह की बारगाह में वो नेक है मुकर्रम है कि जो सबसे ज्यादा मुत्तकी है, अल्लाह से खौफ खाने वाला है। अब जो इस जुमले का जो दूसरा हिस्सा है वो हमारे नौजवानों के लिए बहुत ही कारामद मुफीद है,
इस जुमला पहला हिस्सा था वफी ववफ़िक़नी फ़ीही लित्तुका, मबूद क्या है इसमें हमको तौफीक देना कि हम तकवा अख्तियार कर सकें। अगला जुमला और आखिरी फ़िक्रा ये था वसुहबत अलबरार और नेकोकारों की दोस्ती फराहम फरमा। दोस्तों नेकोकार हों, नौजवानों के दोस्त बहुत होते हैं और होने भी चाहिए, दोस्त की बहुत अहमियत है। मुतअद्दिद रवायात हैं दोस्त के सिलसिले में, दोस्ती के सिलसिले में। मौलाना मरहूम ने फरमाया कि बदनसीब है वो शख्स कि जिसका कोई दोस्त ना हो, और उससे ज़्यादा बदनसीब वो है कि जिसका दोस्त होते हुए भी क्या है उससे दूर चला जाए, उसने खो दिया हो। दोस्त के लिए एक बात और कही जाती है कि जब किसी को अपना दोस्त बनाओ तो सबसे पहले उसके लिए एक कब्र अपने दिल में बना लो कि जिसमें उसकी बुराइयों को, उसकी कोताहियों को, उसकी गलतियों को उसमें दफन कर सको। ठीक है, दोस्त हमेशा अच्छे लोगों को बनाओ। कहा भी जाता है कि अगर किसी को पहचानना तो उसके दोस्तों को देखिए। हम लोग भी अक्सर जब कोई फेसबुक पे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजता है तो हम बजाते खुद भी उसकी फ्रेंड लिस्ट में देखते हैं कि कौन कौन उसके दोस्त हैं। कम ही ऐसा होता है कि बगैर फ्रेंड लिस्ट देखे हुए किसी को, जिसको जानते होंगे उसे ऐड कर लेते हैं, लेकिन जिसको नहीं जानते हैं जब तक उसकी फ्रेंड लिस्ट नहीं देख लेते उस वक्त तक ऐड नहीं करते। और ये सबको करना चाहिए, इसलिए कि जब भी कोई बात होती है तो आदमी कहा जाता है कि ये फलां का दोस्त है, या फलां को ये फॉलो करता है, या फलां इसको फॉलो करता है। ठीक है, तो सिर्फ फॉलो करने के बिना पर भी क्या है, एक दूसरे के जिम्मे उसकी बातें उसके काम आ जाते हैं, जवाबदेही बन जाती है। लेकिन अगर वाकई हम नशीन हो, सोबत वाला हो, साथ में उठता बैठता हो, वाकई दोस्त हो, रफीक हो, तो ऐसे सूरत में क्या है मियार बनाना चाहिए दोस्ती के लिए। और दोस्ती का मियार कुरान और क्या है मासूमीन ने ये दिया है कि जिसको दोस्त बनाओ वो क्या है नेकुकार हो, अबरार हो, नेकुकार हो, नेक काम करने वाला हो, उसे अपना दोस्त बनाओ। ठीक है, जो लोग क्या है नेकुकार हैं उनको अपना दोस्त बनाओ। दुआ भी यही कि महबूद हमें जो क्या है नेकुकार दोस्त फराहम फरमाना। मसला ये है कि हम तो ये दुआ कर रहे हैं कि हमें नेकुकार दोस्त मिले, लेकिन क्या हम भी अपने दोस्त के लिए नेकुकार हैं, ये भी देखने वाली बात है। बेशक अल्लाह की तरफ से एक बेहतरीन नेमत है अगर किसी को अच्छा और बेहतरीन दोस्त मिल जाए। ठीक है, नेक दोस्त मिल जाए तो अल्लाह की तरफ से बेहतरीन नेमत भी और हदिया भी है, जो ज़ाहरन हर किसी को मिलता भी नहीं है। अल्लाह की तरफ से हदिया बेहतरीन दोस्त की सूरत में ज़ाहरन हर किसी को मिलता भी नहीं। वो खुशनसीब हैं कि जिनके पास क्या है अच्छे दोस्त हैं। जनाब सरकार खत्मी मरतबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह जब किसी को कोई चीज़ इनायत करना चाहता है तो उसे बेहतरीन दोस्त नसीब करता है। अल्लाह अपनी तरफ से जब किसी को कोई बेहतरीन चीज़ देना चाहता है उसे क्या है अच्छा दोस्त नसीब कर देता है। दोस्त अच्छे बनाइए, साले अफराद को क्या है नेक बनाइए, साले अफराद को दोस्त बनाइए, नेक लोगों को अपना दोस्त बनाइए। नेक लोग क्या हैं और सालेह लोग क्या हैं, उनमें वसअत पाई जाती है, उनमें फैलाव होता है, गुस्तरिश होती है, वो दूसरों के लिए मुफीद होते हैं और दूर दूर तक क्या है वो फायदे पहुंचाते हैं। ऐसे लोगों को अपना दोस्त बनाए जो नेक और शाइस्ता और क्या है मुखलिस हों, वसी किरदार के लोग, अच्छे और बेहतरीन किरदार के मालिक हों, ताकि क्या है लोगों को ज्यादा से ज्यादा ये क्या है फायदे पहुंचा सकें। साले लोग कौन हैं, नेक और अफराद कौन है कुरान की निगाह में, वह हैं कि जो खुदा पे ईमान ले आते हैं, कयामत पे ईमान, फरिश्तों पर ईमान और दूसरे लोगों को क्या है फायदा पहुंचाते, अपने माल के जरिए से इन्फाक करते हैं अल्लाह के राह में, मसाकीन को, अपने रिश्तेदारों को, मोहताजों को क्या है वो अपने माल के जरिए से अल्लाह के राह में इन्फाक करते हैं। ये वो लोग हैं जो साले हैं। तो फिर मेयार क्या हुआ दोस्त का, मेयार ये हुआ कि उनको बनाया जाए दोस्त के जो नेक और साले और शाइस्ता हों, जो अल्लाह पर ईमान रखते हों,
قرآن پر ایمان رکھتے ہوں، قیامت پر ایمان رکھتے ہوں، فرشتوں پر ایمان رکھتے ہوں، انفاق فی سبیل اللہ کرتے ہوں، مساکین کی خبر گیری کرتے ہوں، محتاجوں کی کیا ہے احوال پرسی کرتے ہوں، اپنے مال سے اپنے رشتہ داروں کی کمک اور مدد کرتے ہوں. آخری جملہ والسلام بعونک یا قرۃ عین المساکین. اللہ اپنی عانت کے ذریعے سے، اپنی مدد کے ذریعے سے، وہ اللہ کی جو مسکینوں کی شادمانی کا سرمایہ ہے، جو مسکینوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. ہم سب مسکین ہیں اللہ کے لیے، ہم سب اللہ کی راہ میں مسکین ہیں، ہم سب اللہ کے محتاج ہیں. ہم سب کی آنکھوں کی ٹھنڈک کیا ہے؟ خدا ہے. اسی کی اعانت کے ذریعے سے آج کی ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے بارگاہ معبود میں حرف التجا لے کے چلتے ہیں. معبود، ہم سب کی آخری امید تو ہی ہے، ہم سب کی شادمانی کا آخری ذریعہ تو ہی ہے. معبود، ہماری ان دعاؤں کو قبول فرما، ہماری نیک توفیقات میں اضافہ فرما، ہمارے نیک اعمال کو قبولیت عنایت فرما. میرے اللہ، جہاں جہاں شیطان حیدر کرار ہیں ان کی جان و مال و اولاد و آبرو کی محافظت فرما. اطباعت عالیات، روزات مقدسات کو محفوظ فرما. علماء اعلام، مراج اکرام کی محافظت فرما. میرے اللہ، تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کے جو مریض ہیں ان کو شفا کاملہ اور عاجلہ عنایت فرما. جو اس دنیا میں نہیں ہیں ان کی مغفرت فرما. ان جوار معصومین علیہم الصلاۃ والسلام میں جگہ کرامت فرما. ان کے درجات کو متعالی فرما. ہم سب کو میرے اللہ حج و زیارہ سے مشرف فرما. معبود، تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کے ہمارے زمانے کے امام، ہمارے صاحب ولی نعمت، ہمارے مولا اور آقا، ہمارے سرپرست و نگہبان و نگہدار، امام زمانہ کے دور میں تعجل فرما. ہم سب کو ان کے مخلص آوان و انصار میں شمار فرما. و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.